तो हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल कन्नौल वाला ब्लॉग में हूँ आपका दोस्त माही, जो कि आपके लिए लेके आया एक नई वीडियो। आई होप आप लोग बढ़िया होंगे, मैं भी बढ़िया हूँ। बढ़िया रहो और बढ़िया ही रहना। आई होप आप लोग की वीडियोस पसंद कर रहे होंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करे बिना जाना नहीं। और अभी मेरी जो एग्जैक्ट लोकेशन है, मैं हूँ जोशीमठ में, जो कि मैं काम कर रहा हूँ जहाँ पे। और आप लोग देख सकते हैं मैं आया हूँ अभी थोड़ा जिम में आया हूँ, क्योंकि जिम जिधर मैं काम करता हूँ उधर का ही है। मैं भी यहीं पे आता हूँ जिम पे, और एक प्रॉपर वीडियो बनेगी इस जिम पे, और प्रॉपर वीडियो बनेगी तो आप लोग भी देख लेंगे। और इस प्रकार का नज़ारा है जिम का। देखो ये पूरा संडे है, बंद है, इस वजह से सफाई चल रही है। सफाई कर रहा है जो ट्रेनर है वो। और जहाँ आपको ले जाता हूँ मैं मंदिर में। आई होप पता नहीं कौन सा मंदिर है, लेकिन पता चल जाएगा, मैं जल्दी ही बता दूंगा। और कुछ इस प्रकार से है, देखो नज़ारा। ये देखो सामने शीशा है, इसलिए मैंने बैक कैमरा नहीं खोला है, और सॉरी फ्रंट कैमरा नहीं खोला है, इसलिए बैक कैमरा है। देखो कुछ इस प्रकार जी। मैं ये पूरा यहाँ पे मैं भी आता हूँ मॉर्निंग के टाइम पे, और 1.5 घंटा यहाँ पे मतलब चल रहा है। मैं भी थोड़ा, चलो मैंने बोला चल जब है जिम तो हैं। इसके ऊपर ही मेरा रेस्टोरेंट है जहाँ पे मैं काम करता हूँ, वो भी मैं दिखा दूंगा। थोड़ा एक झलक तो दिखाई है मैंने, और थोड़ा दिखाऊंगा। तो मिलते हैं फिर रास्ते में। बाहर का नज़ारा कुछ इस प्रकार को दिखाई दे रहा होगा, तो ये है, ये सामने हाथी पर्वत बोल रहे हैं, ये है हाथी पर्वत। मेरे साथ चल रहा है ये भाई ट्रेनर है। ये नज़ारा तो बार बार देखा होगा आप लोगों ने। और मंदिर में चलेंगे, कौन सा मंदिर है वो बता दूँ मैं आपको। और सामने का क्या किधर व्यू आ रहा है, मौसम। अभी थोड़ा थोड़ा बूंदाबांदी हो रही है, बारिश का मौसम है इसलिए। और नीचे का व्यू भी दिखाता हूँ मैं, नीचे मंदिर पे जाके लोग देखेंगे। ये देखो यार पूरा सामने भालू लगा हुआ है, देखो कल भी लगा है पूरा ना। नीचे जाने का इधर से उधर से, ये देखो क्या है यार। आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही हो कि मैं पैदल चल रहा हूँ, वैसे भी वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। पूरी फैमिली के साथ दिखाएं, और हमारी फैमिली को बताएं कैसा है, मतलब वीडियो लग रहा है करके। कितना अच्छा व्यू पे गया हूँ यार। पैदल चल चल के पैरों में भी दर्द हो रहा है, लेकिन आपके लिए तो करना ही है। देखो पूरा इधर फैमिली गढ़वा स्पॉट कर रहे हैं पूरा। देखो क्या मस्त है, सब आर्मी वाले, मतलब ऐसा आर्मी में बढ़िया होती है ना, ऐसा आर्मी का है पूरा ये। हरियाली देखो ना यार भाई, बारिश के मौसम में क्या हरियाली आती है, मज़ा सा आ गया। पूरी हरियाली हरियाली। और अब जोशीमठ का नज़ारा मतलब हर जगह नहीं मिलता, जैसे जोशीमठ में मिलता है ऐसा नज़ारा हर जगह नहीं मिलता है। आप लोग देख ही सकते हैं। आज संडे है इसलिए बंद भी है, थोड़ा मार्केट चालू नहीं है, बट क्या है हरियाली है सामने। देखो पूरी हरियाली हरियाली। ये 2 पार्ट आएंगे, 2 पार्ट बनेगा। मंदिर का एक अलग से पार्ट बनेगा, बट ये रोड का और जोशीमठ के एरिया का, इससे पहले एरिया दिखाया वो एरिया लाइक मतलब उस साइड मार्केट का था, बट ये आर्मी कैंप साइड और इस साइड का मतलब दूसरी साइड का है। एक ब्लॉग आएगा जो मैं शूट कर रहा हूँ, बट बाद और ब्लॉग आएगा जो आएगा मंदिर पर आएगा, जिस मंदिर पर मैं जा रहा हूँ, और कल आ जाएगा। एडिट करूँगा मैं। आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है। सामने का व्यू देखो क्या गद्दर आता है। देखो ऐसा हाथी पर्वत इतना नज़दीक हो गया। देखो अभी कितना नज़दीक है, मेरे रूम से थोड़ा नज़दीक दिखता है, लेकिन इतना खतरनाक नज़दीक नहीं दिखता। और देखो सामने का पर्वत है। ना बद्रीनाथ जाती है, बद्रीनाथ के लिए। देखा ये पूरा गढ़वाल स्काउट का बोर्ड मैंने वहाँ पे भी दिखा था, यहाँ से यहाँ भी दिखा दिया। सामने का क्या व्यू आता है यार, सीरियसली यहाँ पे मतलब पहाड़ों का यही तो फायदा है, जो कि इतना अच्छा व्यू आता है पहाड़ों में। और सामने का भी क्या मस्त है। ये बॉर्डर के लिए रोड जाती है ना, बॉर्डर है ना, ये जाता है। ये यहाँ पे मैं पिछले साल लॉकडाउन में गया था, मैंने यूट्यूब चालू नहीं करा था, ना तो वीडियोज बन जाती, और वहाँ पे वीडियो बनने भी नहीं देते यार, क्योंकि वहाँ पे पूरा आर्मी रहता है, इस वजह से। कोई क्या मस्त एरिया है यार, ऐसा मस्त एरिया है। होप कि आप लोगों को यार बिल्कुल वीडियो पसंद आती होगी। वीडियो पसंद आई तो भाई आपको पता ही करना क्या है, किस किस के साथ शेयर करना है, जरूर करना है यार। भाई तुम्हारा भाई इतना पैदल चल के देखो। यहाँ पे 3 रोडें हैं। रोड जोशीमठ से आती है, जो तपोवन को जाती है, और बद्रीनाथ वाली रोड है जो ये बद्रीनाथ को जाती है, और ये वाली रोड है ये जोशीमठ को वापस जाती है नीचे वाले मार्केट के लिए। और सामने वो पहाड़े दिख रही, ये बद्रीनाथ के पहाड़े हैं, कि दिख रहा होगा आप लोगों को।
और नीचे नीचे का एरिया देखो, इधर नीचे। और वो रोड जो जाती है ना, मतलब सामने वाली रोड है ना, ये पूरी बद्रीनाथ को जाती है। देखो रोड पूरी बद्रीनाथ को जाती है। और पूरा है तुम्हारा भाई, देखो किस लोकेशन पे है। ये रोड बद्रीनाथ को जाती है। सामने वाली देखो, इसके पीछे वो सामने वाली वाइट पहाड़ी दिख रही होगी, बद्रीनाथ है। वहाँ पे एक दिन बद्रीनाथ भी जाएंगे, जो कि मतलब वहाँ की भी एक ब्लॉग बनाऊंगा मैं बद्रीनाथ वाला। और हाथी पर्वत सामने इतना जल्दी, इतना नज़दीक दिखाई दे रहा है। देखो ये सामने ये हाथी पर्वत है। देखो पूरा, देखो सामने पर टावर भी। देखो वो सामने वाइट पहाड़ी दिख रही ना, ये बद्रीनाथ की है। If I was smart, I'd find you a star, and we could be in love, lighting up the dark. But this है ना, आप सुन भी नहीं सकते। ये देखो, ये भाई ट्रेनर है और बॉडी शॉडी मस्त है इनकी। और ये देखो किस नज़ारा सामने पूरा जो सिमट दिख रहा है। मैं ऊपर रहता हूँ, उधर आगे ये नज़ारा दिखता है। वहाँ पे मंदिर भी सामने है, उधर चलिए फिर मंदिर में मिलते हैं आपको सीधे। पहले एक बार ये सीधी ले लो। देखिए आपका भाई ऐसा कुछ आउटफिट पहन के आया है। देखो यार क्या नज़ारा दिखता है।